फेसबुक रीड वीडियो नो साउंड प्रॉब्लम्स। क्या फ्रेंड्स आप लोगों को भी गाइस जब भी आप लोग फेसबुक पे कोई भी वीडियो को प्ले करने के लिए जाते हो, जो आवाज़ है जो साउंड है वो आपको सुनाई नहीं दे रहा है, इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है, आइए उस चीज़ के बारे में आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। एक्चुअली में होता क्या है, आप लोग अपने फेसबुक पर किसी भी प्रकार का रील वीडियो देखते हो, वीडियो प्ले करते हो जिसमें आपको आवाज़ है वो साउंड है वो आपको सुनाई नहीं देता है, जिसके चलते आप लोग कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज हो। आप लोगों का करना क्या है, आइए उस चीज़ के बारे में आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ और आपको एकदम सही जानकारी देता हूँ। सबसे पहले आपको ऑफिशियली अपने मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन पे आना है। ये इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अब आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स फ्रेंड्स यहाँ से ओपन कर लीजिएगा। फ़ोन की सेटिंग्स जैसे ही आप लोग ओपन करोगे ये इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ से क्या करना है, नीचे की साइड में आना है, साउंड एंड ब्राइटनेस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। सबसे पहले इसका जो वॉल्यूम है आपको यहाँ से फुल कर लीजिएगा। वॉल्यूम फुल करने के बाद में यदि आपका गाइस यहाँ से मोबाइल फ़ोन है साइलेंट मोड में लगा हो तो आपको यहाँ से रिंग पे सिलेक्ट करना है, या फिर वाइब्रेट में लगा हो, ये चीज़ आपको यहाँ से नोट करना है। इतना काम करने के बाद में आपको वॉल्यूम को बढ़ा लीजिएगा। आपको यहाँ से चेक करना है, यदि वॉल्यूम कम है तो आपको यहाँ से फुल कर लीजिएगा। उसके बाद में आपको ऑफिशियली जो आपका फेसबुक एप्लीकेशन हो गया उसके ऊपर प्रेस करना है, एप्स इंफॉर्मेशन में अंदर आना है। आपको ये ऑप्शंस देखने को मिलेगा। आपको एक बार फोर्स स्टॉप करना है, स्टोरेज पे आके क्लियर कैच करना है। जैसे फ्रेंड्स आप लोग क्लियर कैच करते हो आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में आपको ऑफिशियली गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है। सर्च बार में आपको फेसबुक सर्च करना है, फेसबुक एप्लीकेशन आएगा। दोस्तों देखना है आपका फेसबुक है अपडेट मांग रहा होगा तो आपको फेसबुक को एक न्यू लेटेस्ट वर्जन के साथ में अपडेट करना है। जैसे ही आपका फेसबुक है अपडेट होता है आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में आपको क्या करना है, आपको यहाँ से ऑफिशियली फेसबुक को ओपन करना है। आप जो भी रील वीडियोस को आप लोग देखने के लिए जा रहे हो उसे देखना है, आपकी जो आवाज़ है फुल्ली तरीके से वर्क करेगी। यहाँ से जो आवाज़ है वो आना स्टार्ट हो जाएगा। आप लोग जैसा कि देख सकते हो ओके, वॉल्यूम यहाँ पे फुल्ली तरीके से आएगा। आपको जो प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी वो भी आपकी फिक्स आउट हो जाएगी। अब बात करते हैं गाइस, यदि आपकी प्रॉब्लम फिर भी सोल्व नहीं होती, आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, नीचे की साइड में आना है, हेल्प एंड सपोर्ट पे क्लिक करना है, रिपोर्ट ये प्रॉब्लम पे आना है, ये ऑप्शंस को बंद करना है, फिर आपको ओके करना है, फिर आपको इधर आना है, सेम रिपोर्ट ये प्रॉब्लम पे आना है। ये इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, आपके यहाँ से कई सारे ऑप्शंस अवेलेबल मिल जाएंगे। करना क्या है, आपसे दोस्तों को यहाँ से एक ऑप्शंस को ढूंढ लेना है। जैसे कि यहाँ से वीडियोज ऑप्शंस ढूंढने के बाद में यहाँ से लिखना है डियर टीम माय फेसबुक अकाउंट, माय फेसबुक रील्स वीडियोज नो साउंड प्रॉब्लम। प्रॉब्लम सोल्ड आपको इतना लिखना है और इस रिक्वेस्ट को सक्सेसफुली सबमिट करना है। ठीक, आपको 24 आवर्स वेट करना है, आपकी प्रॉब्लम है वो फिक्स आउट हो जाएगी। ठीक है, तो मिलते हैं हम लोग किसी न्यू वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है।